हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको खांसी के दौरान बलगम साफ करने के लिए कुछ घरेलू उपचार बताएंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब मौसम में परिवर्तन होता है या गर्मियों के बाद सर्दियाँ शुरू होती हैं तो अक्सर लोगों को खांसी की समस्या होने लगती है। वैसे तो खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी और कफ वाली। सूखी खांसी नहीं होती है एवं इसमें कठिनाई में थोड़ा थोड़ा कच्चा थूक निकलता है तथा कफ वाली खांसी में जरा सा खांसने पर ही कफ निकलने लगता है। दोस्तों, कफ वाली खांसी के दौरान बलगम साफ करने के लिए आपको ये दो छोटे छोटे घरेलू उपचार करने हैं। बलगम साफ करने के लिए आपको सूखा आंवला और मुलहट्टी को अलग अलग बारीक करके चूरन बनाना है और फिर इन दोनों चूरन को मिलाकर रख लें। इसमें से 1 चम्मच चूरन दिन में 2 बार खाली पेट सुबह और शाम को 2 सप्ताह तक आपको आवश्यकता अनुसार लेना है। इससे छाती में जमा हुआ बलगम साफ हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको रात की खांसी हो तो एक बहेड़े के छिलके का टुकड़ा अथवा छिले हुए अदरक का टुकड़ा सोते समय मुख में रखकर चूसते रहें। इससे आपका बलगम आसानी से निकल जाएगा। तो दोस्तों, ये कुछ छोटे छोटे उपाय थे जिससे कि आप अपनी कफ वाली खांसी को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।